الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على أفضلهم وخاتم النبيين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون وقال عز وجل كما ورد في سورة آل عمران ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون وقال جل وعلا كما ورد في سورة القصص تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين آپ کے علم میں ہے کہ آج ماہ محرم الحرام کی 15 تاریخ ہے گویا کہ ابھی یوم عاشورہ کو گزرے ہوئے بمشکل 5 دن ہوئے ہیں میں نے آج سے کوئی 11 دن قبل کراچی ہی میں فاران کلب کے زیر اہتمام ایک خاصے بڑے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے قرآن مجید کا فلسفہ شہادت بیان کیا تھا اگرچہ میرا مین مضمون تھا قرآن مجید کا فلسفہ شہادت تاہم اس کے ساتھ ہی میں نے کیونکہ یہ عام طور پر بھی شہادتوں کا زمانہ شمار ہوتا ہے ذی‌الحج میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کیے گئے یکم محرم الحرام کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی ہے اگرچہ وہ زخمی ہو گئے تھے 28 ذی‌الحج کو پھر یہ سانحہ کربلا پیش آیا ہے 10 محرم کو تو یہ دن ہوتا ہے ایسا کہ جس میں انہی موضوعات پر تقاریر ہوتی ہے تو میں نے فلسفہ شہادت کے ساتھ ساتھ ایک ضمیمے کے طور پر خلفائے ثلاثہ کی شہادت اور سانحہ کربلا کا تاریخی پس منظر بھی بیان کیا لیکن وہ میرا اصل موضوع نہیں تھا اصل وقت صرف ہوا تھا قرآن کا فلسفہ شہادت اور دوسرے یہ کہ ان تاریخی پس منظر کے بیان میں بھی ظاہر بات ہے کہ سانحہ کربلا تک پہنچتے پہنچتے وقت بھی ختم ہو رہا تھا اور میری ہمت بھی اب جواب دے رہی تھی اس لیے اس کا ذکر بہت ہی اجمال کے ساتھ ہوا تھا اس کے اگلے ہی روز ٹیلی ویژن کے زیر اہتمام ایک مذاکرہ ہوا اور وہ مذاکرہ جو ہے وہ پھر ٹیلی کاسٹ کیا گیا ہے عین یوم عاشورہ کو 10 محرم الحرام کی شب اس کے ضمن میں ایک تو وعدہ خلافی کی جو اس پروگرام کے تمپیئر ہیں انیق احمد صاحب انہوں نے اور میں نے اسی وقت پروگرام کے خاتمے پر ان سے یہ شکایت کر دی تھی کہ انہوں نے مجھے جو عنوان بتایا تھا وہ تھا قرآن کا فلسفہ شہادت تو ظاہر بات ہے کہ ذہنن میں اسی کے لیے تیار ہو کر گیا تھا لیکن وہاں انہوں نے جب شروع کی محفل تو وہاں پر انہوں نے عنوان بیان کیا امام حسین علیہ السلام کی شہادت اب یہ اگرچہ یقیناً ان میں باہمی تعلق تو ہے لیکن یہ کہ بہت کافی فرق ہے کہ ایک آپ فلسفہ شہادت سے چل کر اور شہادت حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچے اور ایک یہ ہے کہ اصل موضوع ہوئی ہے بہرحال جو بھی اس وقت تو اب ظاہر بات ہے کہ کوئی اور شکل نہیں تھی جو بھی گفتگو ہوئی اس میں میں نے وہ پورا حصہ لیا لیکن دوسری زیادتی انہوں نے یہ کی کہ اس میں سے میرے بیان کے بہت سے حصوں کو حذف کر دیا اس کاٹ چھانٹ سے ایک تو میرا نقطہ نظر پورے طور پر قارئین یا ناظرین کے سامنے نہیں آ سکا سامعین کے سامنے نہیں آ سکا
और दूसरे उससे कुछ मुगालते भी पैदा हुए। तो मैंने ये सोचा कि अब यहां इस जुमे में मैं उनकी वजाहत कर दूं, इसीलिए बेइसरार मैंने ये मौजू रखवाया कि सालेह करबला का तारीखी पस मंजर क्या है। अल्हम्दुलिल्लाह के जहां तक वो मुजाकरा जो उनके रिकॉर्डिंग रूम में स्टूडियो में मुनक़िद हुआ वो बहुत ही पुरअमन बहुत अच्छे अंदाज में हुआ और उसमें कोई यानी यूं समझिए कि ज्यादा आर्ग्यूमेंट जिसे कहते हैं उसकी भी जरूरत पेश नहीं आई। अमूमन तमाम बातों पर कंसेंसस और एक तरह का इजमा सामने आया और उसका खास सबब यह है कि मेरे अलावा सुन्नी उलमा में से तो मौलाना एहतरामुल्लाह थानवी साहब थे और वो भी बहुत सुलाकुल किस्म के आदमी हैं और शिया हजरात में से जो दो हजरात थे वो भी नहायत माकूल नहायत संजीदा और नहायत शराफत और मरूवत का मुजस्मा नजर आए। इनमें से एक साहब से मेरी पुरानी याद अल्लाह है अल्लामा डॉक्टर कल्ब सादिक, इनका ताल्लुक लखनऊ से है और ये मेरे अंदाजे में मैं पूरी तरीके से नहीं कह सकता इस वक्त जो बड़े अजीम पाक व हिंद में नामवर उलमा है अहले तशय्यो के उनमें से ये चोटी की शख्सियत है, इसमें किसी शक को सुबह की गुंजाइश नहीं। बहुत मुसल्लम आलिम दीन है, न सिर्फ आलिम दीन है बल्कि डॉक्टरेट भी उन्होंने की हुई है। दूसरी बात यह कि ये भी लखनऊ के रहने वाले थे और मौलाना सैयद अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह वो भी लखनऊ के रायबरेली के रहने वाले थे जो 40-45 मील दूर है लेकिन उनका असल मरकज तो आपको मालूम है दारुल उलूम नदवतुल उलमा लखनऊ। तो उनके साथ इनके बड़े ही बिरादराना ताल्लुकात हैं, एक दूसरे से बड़ी मोहब्बत और मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह अलैह भी इनके इज्तिमात में जाकर शरीक होते रहे हैं। उन्होंने एक फिक्रा भी नकल किया मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह अलैह का कि आज हमें कूफे और दमिश्क की तरफ देखने की जरूरत नहीं है बल्कि करबला की तरफ देखने की जरूरत है। तो बहरहाल मौलाना अली मियां रहमतुल्लाह अलैह को जो खास ताल्लुक था हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की जात के साथ उस पर तो उनकी एक अजीम तसनीफ जो है हजरत अली की सीरत मुतहरा पर वो खुद दलालत करती है। तो अल्लामा डॉक्टर कल्ब सादिक जो है वो एक तो अहले तशय्यो के चोटी के उलमा में से है, मौलाना अली मियां के साथ उनके बिरादराना ताल्लुकात, खुद मेरे साथ उनका मामला ये रहा। उसकी वजह क्या है कि ये इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन के बहुत बड़े दाई और अलबरदार हैं, शिया सुन्नी जो है मुनाफरत और मुखासमत की बजाय चाहते हैं कि मुफाहमत हो और कुर्ब हो और गलतफहमियों का इजाला हो। इसी वजह से उनकी खसूसी नजर इनायत मुझ पर रही है। मुझे ये तो पूरी तरह याद नहीं कि कराची में भी उनसे मुलाकात हुई थी या नहीं, लेकिन एक मरतबा लाहौर तशरीफ लाए थे और वहां मुझसे मुलाकात हुई, फिर एक मरतबा मैं न्यूयॉर्क में था और इत्तेफाकन इनका भी वहीं पर क्याम था या तशरीफ आवरी हो गई थी तो वहां भी बड़ी मुफस्सल मुलाकात के लिए वो तशरीफ लाए थे। फिर मेरा जो एक किताबचा कह लें किताब कह लें दरमियानी शय है शिया सुन्नी मफाहमत की जरूरत और अहमियत, इसके ये बाकायदा मुबल्लिग रहे हैं, उसके बहुत से नुस्खे उन्होंने मंगवा कर अपने तौर पर यहां मुहर्रमुल हराम की जो इनकी मजालिस होती हैं इस मरतबा भी उसी के लिए तशरीफ लाए हुए थे तो उसके अंदर उन्होंने उसका तारुफ कराया उसकी तारीफ की और उसके बहुत से नुस्खे जो है वो फरोख्त करवाए। तो ये मैंने असल में आपके सामने एक पस मंजर रख दिया है उस शख्सियत का कि जो इसमें मेजर रिप्रेजेंटेटिव थे अहले तशय्यो की तरफ से। इन्होंने एक नुक्ता जो बयान किया वाकया यह है कि मेरा जहन भी उधर मुंतकिल नहीं हुआ था इससे पहले। उन्होंने फरमाया कि ये अल्लाह के रास्ते में शहीद हो जाने वाले को जो अल्लाह के रास्ते में कत्ल हो जाए, सूरह बकरा में तो फरमाया उन्हें मुर्दा मत कहो, वला तकूलू लिमन युक्तलु फी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहया वला किल्ला तशऊर, वो तो जिंदा है लेकिन तुम्हें उनका शऊर नहीं है। लेकिन सूरह आले इमरान के अंदर जो आयत आई है वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहया इंद रब्बिहिम युरज़क़ून, हरगिज़ मत समझना उनको जो अल्लाह की राह में कत्ल हो जाए कि वो मुर्दा है, वो जिंदा है अपने रब के पास से रिस्क पा रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला की राह में कत्ल हो जाने वाले को मक़तूल कहना ही नहीं समझना भी गलत है,
दिल से भी बात जो है वो ये नहीं होनी चाहिए कि वो मुर्दा है बल्कि वो जिंदा है। इस शब्दोमत के साथ वला तहसबन्ना, हरगिज़ न समझना उनको जो अल्लाह की राह में कत्ल हो जाए कि वो मुर्दा है, वो तो जिंदा है, अपने रब के पास से रिस्क पा रहे। इधर मेरा जहन नहीं गया था, मैं उसको तस्लीम कर रहा हूं। दूसरे जो शिया आलिम दीन थे, मुझे उनका पूरा नाम मुस्तहज़र नहीं है, नकवी साहब, वो भी डॉक्टर भी हैं और आलिम दीन हैं, वो भी थे, और वो भी बहुत ही जो समझिए कि यानी दलील को तस्लीम करने वाले और बहुत ही माकूल अंदाज में गुफ्तगू करने वाले थे। बहरहाल जब वो मुज़ाकरा शुरू हुआ तो सबसे पहले डॉक्टर कल्ब सादिक साहब को दावत दी गई कि वो इजहार ख्याल करें। उन्होंने इन्हीं दो आयतों के हवाले से जो अभी मैंने बयान की है, एक नुक्ता भी बयान किया, कुछ और बातें भी बयान की। उसके बाद जब मेरी बारी आई तो मैंने कहा कि मुझसे कुछ और सवाल किया गया था, लेकिन मैंने कहा कि मैं पहले बात वहीं से शुरू करना चाहता हूं। सवाल यह किया गया था डॉक्टर कल्ब सादिक से कि कुरान का फलसफा शहादत क्या है, तो मैंने कहा जो सवाल आपने उनसे किया था मैं उसके जवाब से अपनी बात शुरू करना चाहता हूं कि मेरे नजदीक कुरान मजीद में अल्लाह की राह में कत्ल होने के लिए लफ्ज शहादत आया ही नहीं। हदीस में जरूर आया है बसीगे मजहूल फकद उस्तुशहदा, उसकी शहादत कबूल कर ली गई या उसको शहीद बना लिया गया, और इस मानी में सिर्फ एक जगह पर इमकान है पूरे कुरान में सूरह आले इमरान की एक आयत में, वह यत्तखिज़ मिनकुम शुहदा, कि वहां इसके मानी लिए जा सके मक्तूल फी सबीलिल्लाह, बाकी कहीं भी नहीं। ये तो असल में कारे रिसालत के लिए एक इस्तिलाह है। हर रसूल शाहिद बनकर आया, शहीद बनकर आया। यहां दुनिया में वो अपने अमल से, अपने कौल से इंफरादी इज्तमाही सतह पर हक की गवाही देता रहा, और कयामत के दिन खड़े होकर प्रोसिक्यूशन विटनेस की हैसियत से अपनी कौम के खिलाफ गवाही देगा कि अल्लाह मैंने इनके सामने तेरा पैगाम पहुंचा दिया था, अब जो कुछ इन्होंने किया उसके जिम्मेदार ये है। दे कांट प्लीड इग्नोरेंस, वो ये नहीं कह सकते कि हमें मालूम नहीं था, हमें बताया नहीं गया था। बहरहाल इस पर मुझे बड़ी खुशी हुई जब अल्लामा नकवी साहब ने इसको, इस नुक्ते को बहुत सराहा और उन्होंने तस्लीम किया कि कुछ दिनों से मुझे भी यह ख्याल हो रहा था, यानी यह कि यह कोई ज्यादा पुराना ख्याल उनका नहीं था। उन्होंने फरमाया कुछ दिनों से मुझे भी यह ख्याल हो रहा था कि कुरान में तो ये लफ्ज शहीद और शहादत इस बानी में है ही नहीं। मेरा गुमान यह है कि क्योंकि इस मौजू पर मैंने बहुत तकरीरें की हैं, साल हर साल से तकरीरें कर रहा हूं, कुरान का फलसफा शहादत क्या है और उसके हवाले से यह कि उम्मत मुस्लिमा का क्या फर्ज मनसबी है, शहादत अला नास की क्या जिम्मेदारी है जो उम्मत मुस्लिमा पर है, तो ये तो मेरी दावत कुरानी के अहम मजामी में से है। तो हो सकता है कि मेरी ही किसी तकरीर की कोई उड़ती हुई खबर उनके कानों तक पहुंची हो, अल्लाह आलम। लेकिन उन्होंने इस नुक्ते को सराहा और मुझे अल्लाह के फजल करम से मुझे उस पर खुशी हुई कि बजाय इसके कि वो उस पर कोई आर्ग्यूमेंट करते, कोई बहस व तमीज करते, उन्होंने मेरी उस बात को तस्लीम किया और उसकी गोया के तायद की। फिर मैंने अर्ज किया कि जहां तक खुलफाए सलासा की शहादत का और शहादत हुसैन या सानिहा करबला रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन का ताल्लुक है, असल में उसको नहीं समझ सकते लोग जब तक के रेवोल्यूशन और काउंटर रेवोल्यूशन का फलसफा समझ में ना आए। जब किसी मुल्क में, किसी खित्ते अर्जी में कोई इंकलाबी तहरीक चल रही होती है, जाहिर बात है इब्तदा में तो इंकलाबी लोग चंद होते हैं, कमजोर होते हैं, ज़ईफ होते हैं, उनसे कोई खतरा महसूस नहीं होता, लेकिन कशाकश के दौरान एक वक्त आ जाता है कि फिर जो मुखालिफ इंकलाब है वो ये समझ बैठते हैं, समझ जाते हैं कि अब हमारी पेश नहीं जा रही, अब हमारा बस नहीं चलेगा, लिहाजा सर झुका दो। इसे पंजाबी मुहावरे में कहा जाता है नीवी पाओ, इस वक्त तो वक्त को गुजारो, अब उसके बाद फिर कोई मौका मिला तो देखेंगे कि इस इंकलाब को हम अंडू कर सके, काउंटर रेवोल्यूशनरी मूवमेंट्स। ये असल में फलसफा समझ में ना आए, और रेवोल्यूशन का फलसफा समझ में ना आए तो सीरत नबी समझ में नहीं आ सकती। मनहज इंकलाब नबी मेरी किताब है, उसको पढ़िए तो सीरत का वो तजिया आपके सामने आएगा जो आपकी आंखें खोल देगा कि सीरत को हम क्या समझते रहे और सीरत असल में है क्या। बहरहाल ये काउंटर रेवोल्यूशनरी मूवमेंट्स थी कि जब अरब में हुजूर को फैसलाकुन कुव्वत हासिल हो गई तो जो भी मुखालिफीन थे उन्होंने सर झुका लिया, सरेंडर किया, इस्लाम ले आए, वो जाके छुप गए इस्लाम के लिबादे में, लेकिन वो थे इसी ताक में कि फिर कभी मौका मिले तो फिर हम इस निजाम को तहोबाला कर दें, तलपट कर दें। यह रद्द अमल सबसे पहले खुद अरब के अंदर पैदा हुआ, क्योंकि मुशरिकीन अरब को
जब सूरह तौबा की पहली छह आयात नाजिल हुई है जिनमें अल्टीमेटम दे दिया गया कि अब किसी मुशरिक कबीले से कोई मुआहदा अल्लाह का और उसके रसूल का नहीं होगा, तुम्हें चार महीने की मोहलत दी जा रही है, या ईमान ले आओ और या तुम्हें कत्ल कर दिया जाएगा। यह बहुत सख्त आयात है कुरान की, सूरह तौबा की इब्तदाई छह आयात। और हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का कहना यह है कि इस आपको मालूम है कि मुसहफ में यह वाहिद सूरत है जिससे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं लिखी भी आपको नजर आती, बाकी 113 सूरतों के शुरू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है। तो क्या वजह है, यहां क्यों नहीं है? हजरत अली का फरमाना है कि यह सूरत तो तलवार हाथ में लेकर उतरी है और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में अल्लाह ताला के दो अस्मा हैं अर्रहमान अर्रहीम, तो यह गोया कि उससे उतराज सूरत हाल है कि अब तुम्हारे लिए आखिरी मौका है, या ईमान ले आओ और या कत्ल कर दिए जाओ। इसमें एक तीसरी गुंजाइश खुद ब खुद निकलती थी, या ये मुल्क छोड़कर चले जाओ, और ऐसा बहुत से लोगों ने किया, लेकिन अक्सर लोगों ने गर्दन चुका है। लेकिन रद्द अमल जाहिर हुआ, एक तो मुर्तदीन खड़े हो गए जिन्होंने नई नई नबूवतों को मान लिया, एक मानईन ज़कात खड़े हो गए कि हम ज़कात तुम्हें नहीं देंगे, ये रद्द अमल था मुशरिक अरब का, मुशरिकीन अरब। और हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु के दफ्तर फजाइल का ये बड़ा अहम बाब है, विद एन आयरन फिस्ट, हालांकि वो बहुत रकीकुल कल्ब कमजोर नहीं कुलजिस्सा इंसान थे, लेकिन यह कि अजीमत वो है हिमालय जो है उनके अंदर जाहिर हुई है, विद एन आयरन फिस्ट उन्होंने इन सारी जो रद्द अमल की जो जो तहरीकें थी उन्हें कुछ नहीं कर रखी, और फिर पूरे अरब को गोया के असर नौ उसमें इस्लाम के निजाम को कंसॉलिडेट करके हजरत उमर के हवाले कर दिया रजी अल्लाह तआला अन्हु। हजरत उमर के जमाने में जो जंगें हुई उसमें सल्तनत रोमा जो है, जो उस वक्त की दो सुपर पावर्स थी, सल्तनत रोमा कैसर रोम, हिरेक्लियस हिरकल था उस वक्त का जो रूमी जो कैसर रोम था हुक्मरान था शहनशाह था, और दूसरी तरफ ईरानी ममलकत थी खुसरो परवेज था। लेकिन यह कि ईसाइत के साथ इस्लाम का उस तरह का तसादुम नहीं हुआ था हुजूर के जमाने में, बल्कि नजाशी रहमतुल्लाह अलैह ने तो मुसलमानों को पना दी थी, मकौकस पैट्रियार्क जो थे उसके अलेक्जेंड्रिया के, उन्होंने हुजूर के जो नामे मुबारक गया था उसका बहुत इकराम किया, तकरीम की, तोहफे भेजे हुजूर की खिदमत में। हरकल ने भी कोशिश की थी किसी तरीके से, जैसे कोई 250 बरस पहले या 300 बरस पहले, हाँ 300 बरस पहले, जैसे कॉन्स्टेंटाइन जो एम्परर था रोम का, उसने ईसाइत कबूल की थी और सारी सल्तनत ईसाई हो गई थी, लिहाजा उसकी सल्तनत बाकी रही, उसकी हुकूमत बाकी रही, इसी तरह हम सब मुसलमान हो जाएं, लेकिन उसमें वो नाकाम हो गया। लेकिन यह कि कोई उसने कन्फ्रंटेशन नहीं की हुजूर से। अलबत्ता ईरान का मामला यह था कि उसके पर्ख उड़ गए, उसने हुजूर के नामे मुबारक को चाक किया था, हुजूर ने फरमाया जब इत्तला मिली कि उसने अपनी सल्तनत को चाक कर दिया है, उसके टुकड़े कर दिए। बहरहाल वहां रद्द अमल शदीद था, और ईरानी जान लीजिए कि इनके अंदर बहुत स्ट्रांग नेशनलिज्म है, आज भी है, आज भी है स्ट्रांग नेशनलिज्म, लिहाजा उनके यहां रद्द अमल शदीद था, उनकी तो सल्तनत खत्म हो गई, नसीहत मंसिया हो गई, वजूद नहीं रहा, लिहाजा वहां से जो काउंटर रेवोल्यूशन शुरू हुआ है वो फिर हरमुजान जो एक बहुत बड़ा जर्नैल था, उसने बड़ी अयारी के साथ अपनी जान बचाई थी, ये बड़ा दिलचस्प वाकया है कि वो यानी कंडेम्ड था इस्लामी हुकूमत की तरफ से, खिलाफत की तरफ से, कि वो जहां भी पाया जा उसको कत्ल करना है। हजरत उमर की अदालत में लाके पेश किया गया, हजरत उमर ने कहा यह वाजिब कत्ल है, कत्ल कर दो उसको। उसने कहा अच्छा मुझे जरा पानी पिला दीजिए। हजरत उमर ने फरमाया ठीक है भाई पानी लाओ, पानी दे दो, पानी का कटोरा कहने, मुझे पहले जमानत दीजिए कि जब तक मैं ये पानी न पी लूं मुझे कत्ल नहीं किया जाएगा। हाँ हाँ हमारा वादा है। उसने वो कटोरा फेंक दिया पानी का, करो मुझे कत्ल कैसे करोगे, मैंने वो पानी तो नहीं पिया। इससे अपने आप को बचाया उसने। बहरहाल आप इख्तलाफ कर सकते हैं कि हजरत उमर को इस उजर को कबूल नहीं करना चाहिए था, लेकिन बहरहाल उनकी अपनी मरूमत और शराफत थी कि अपने वादे का पास किया। उसकी साजिश से अबू लुलू फिरोज, उसने हजरत उमर को शहीद किया। यह गोया के दूसरी काउंटर रेवोल्यूशनरी मूवमेंट थी। उन्होंने यह समझा था कि यह सारी चक्की जो चल रही है, जैसे चक्की की एक किल्ली होती है, वो किल्ली जगह से हट जाए तो चक्की कैसे चलेगी। यही बात हजरत अली ने फरमाई थी हजरत उमर से रजी अल्लाह तआला अन्हुमा,
जब शाम के महाज पर कुछ पसपाई सी हो रही थी तो हजरत उमर ने इरादा किया मैं खुद जाऊंगा महाज पर और कमांड करूंगा। हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि नहीं अमीर मोमिनीन आप मत जाएं, चक्की उसी वक्त तक चलती है जब तक के किल्ली गड़ी हुई, आप किल्ली हैं इस वक्त इस निजाम की जिसके गिर्द ये इस्लाम की चक्की घूम रही, आप मत जाएं। लिहाजा हजरत उमर ने उनकी बात मानी, इस कदर साहिब मशवरा था जो किया था, महाराज उन्होंने ये समझा था कि उमर ही के बल पर चल रहा है ये सब कुछ, लिहाजा उमर को बीच से हटा देने सब बैठ जाएगा। लेकिन जाहिर बात है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की बनाई हुई इमारत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी कमजोर नहीं थी। उसके बाद हजरत उमर के इंतकाल के बाद हजरत उस्मान का इंतखाब हुआ और हजरत उस्मान के भी 10 साल पहले जो है वो बिल्कुल हजरत उमर की जो दौर खिलाफत है उसके बिल्कुल मुशाबे है, मुमासिली। हमारे दिनों में यह तसव्वुर बिठा दिया गया कि 12.5 साल शायद फितना ही फितना रहा, फसाद ही फसाद रहा, दंगा रहा, लड़ाई रही, नहीं नहीं 10 साल पूरा अमन। और जिस तरीके से फतूहात का सैलाब हजरत उमर के जमाने में जा रहा था उसी तरीके से हजरत उस्मान के 10 सालों के दौरान गया। आखिरी 2 सालों में एक फितना उठा है, यह फितना क्या है इसको समझ लीजिए। मजाहिब की जो 3 से कंफ्रंटेशन हुई थी, एक तो यह कि ममलकतों में से ममलकते हरबल बरकत रूम ममलकते ईरान, रूमी सल्तनत की 2 टांगें मुसलमानों ने तोड़ दी, शिमाली अफ्रीका से निकाल दिया, मगरबी एशिया से निकाल दिया, लेकिन यूरोप में वो कायम था, उसकी सल्तनत थी। लेकिन ईरानी सल्तनत का बिल्कुल किया पाचा हो गया, खात्मा हो गया। इसी तरीके से 3 मजाहिब से कंफ्रंटेशन हुई, मुशरिकीन अरब से, उसका मैं बयान कर चुका हूं, उनका पहला वार हजरत अबू बकर के आदे खिलाफत में हो गया। दूसरे जो ईसाइयों का मामला था उनसे भी कोई तसादुम नहीं हुआ हुजूर के हयात तैयबा के दौरान। लेकिन जो यहूदियत बतौर मजहब, इसको जाहिर बात है कि इस्लाम ने इसको खत्म किया था कम से कम जजीरा नुमा अरब से। मदीने में 3 कबीले थे जो अपनी गद्दारी की वजह से और अपनी सुलह को तोड़ने के जुर्म की पादाश में 2 निकाले गए और तीसरा जो है उसके तमाम जो भी जो जवान अफराद थे उन्हें कत्ल किया गया। फिर खैबर पर हमला किया गया और खैबर को जो है फतह किया गया, वो यहूदियों का बहुत बड़ा गढ़ था और जो मदीने से निकाले गए थे वो भी वहीं जाकर मुक्लिम हो गए थे। तो इस एतबार से, और फिर यहूदी अपने आप को समझते थे अल्लाह की तरफ से दुनिया में जो नुमाइंदा जो है उम्मत वो हम हैं। अब उन्हें माजूल करके उम्मत मोहम्मद को वहां पर खड़ा कर दिया गया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लिहाजा वो बहुत ज्यादा जो समझिए एग्रीव्ड, सबसे ज्यादा जिनको गजब पहुंचा है हुजूर के दस्ते मुबारक से वो यहूदी थे। लिहाजा उनका जो रद्द अमल आया है वो है जिसके नतीजे में हजरत उस्मान शहीद हुए, हजरत अली शहीद हुए, हजरत हुसैन शहीद। अब इस चीज को अच्छी तरह समझिए, ये जो रद्द अमल है ये एक शख्स के जरिए से आया और इसीलिए बाज लोग ये समझते हैं कि ये खामखा की कहानी है, क्या एक आदमी इतना बड़ा काम कर सकता है। अब्दुल्लाह इब्न सबा एक यहूदी जो इस्लाम का लिबादा ओढ़कर हजरत उस्मान के अहद खिलाफत में मदीने में आ गया, ठीक उसके बारे में तो मैं बाद में अर्ज करूंगा, लेकिन एक शख्स क्या कुछ कर सकता है उसकी मिसाल मैं साथ दे दूं आपको। पहले हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के पूरे दीन को एक शख्स ने खत्म कर दिया, सेंट पॉल जिसे दुनिया जानती है जिसके नाम से, तौहीद को तस्लीस में बदल दिया। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तो तौहीद की तलकीन करके गए थे, तौहीद खत्म तस्लीस आ गई, जिसमें पहले बाप मां और बेटा थे उसके बाद बाप बेटा और रूहुल कुदुस हो गए, तस्लीस। नंबर 2 शरीयत मूसवी को साकित कर दिया, लिहाजा अब पॉलिज्म जो है क्रिश्चियनिटी नहीं रही, वो हजरत ईसा को कहकर गए थे कि शरीयत मूसवी तुम पर लागू रहेगी नाफिज रहेगी, साकित कर दिया। नंबर 3 उसने यहूदी उसने ईसाइत के दायरा तबलीग को वसी कर दिया, जेंटाइल्स या गोयम्स के अंदर भी गैर यहूदियों, हालांकि हजरत मसीह कहकर गए थे कि तुम्हें सिर्फ यहूदियों से खिताब करना है और मैं सिर्फ इसराइल के घराने की खोई हुई भेड़ों की तलाश में आया। अब आप देखिए हजरत मसीह के फौरन बाद और हजरत मसीह की जिंदगी के दौरान जब तक कि वो मौजूद थे वो बदतरीन दुश्मन था हजरत मसीह अलैहिस्सलाम का। बाद में लिबादा ओढ़ा और ये कि मुझे मुकाशफा हुआ है, मुकाशफे में मसीह से मेरी मुलाकात हुई है, मैं उन पर ईमान ले आया हूं, और फिर उसने अपने जोहद और दीनदारी का जो भी फ्रॉड था उसके नतीजे में अपनी हैसियत बना ली, दीन मसीही को बिल्कुल खत्म कर दिया। आज कहां है वो दीन मसीही,
दी हंड्रेड के मुसन्निफ ने भी साफ लिखा है कि जब तक हजरत मसीह दुनिया के अंदर मौजूद थे, ईसाइत की हैसियत यहूदियत ने एक फिरके से ज्यादा नहीं थी। यहूदियों का एक फिरका, एक जमात। बस ये सेंट पॉल है जिसने इसे एक मुस्तकिल मजहब की हैसियत इख्तियार की है। तो इट शुड बी कॉल्ड पॉलिज्म, और ये एक आदमी का कारनामा। इसी तरीके से ये तो हो गया हजरत मसीह के फौरन बाद, रफे समावी के फौरन बाद। 1500 बरस के बाद एक तहरीक चली है यूरोप के अंदर इस्लाह मजहब, और इसकी पुष्ट पर भी यहूदी जहन था। यहूदी जहन ने ईसाइत को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया, कैथोलिक एंड प्रोटेस्टेंट्स, और प्रोटेस्टेंट्स को अपना आलाकार बनाया। ये एक अलहदा मजमून है जिस पर मैं तफसील में नहीं जाना चाहता। मेरी किताब भी मौजूद है इस मौजू पर, साबिका और मौजूदा मुसलमान उम्मतों का माजी हाल और मुस्तकबिल, उसमें मैंने तफसील बयान की। ये जो तकसीम हुआ है तो वो पहली बात एक यहूदी, जैसे कि अल्लामा इकबाल ने, मार्क्स भी तो एक यहूदी था ना। तो इबलीस की मजलिस शूरा में बड़ा प्यारा शेर है, वो यहूदी फितनागर, वो रूह मजदक का बरूस, हर कबा होने को है उसके जुनू से चाक चाक। ये एक यहूदी फितनागर मार्क्स ने वो तसव्वुर दुनिया को दिया जिसने अजीम इंकलाब बर्पा किया रूस के अंदर, बोल्शेविक रेवोल्यूशन, और जो फिर आधी दुनिया तक फैल गया। आज से 50 साल पहले अमरीका कांपता था, रूस के सामने खड़ा हुआ कांप रहा था, इसलिए कि रूस साइंटिफिक तरक्की में अमरीका से बहुत आगे था। उसके एस्ट्रोनॉट पहले गए हैं खला के अंदर, अमरीका तो बहुत पीछे था। बहरहाल उसने जिस तरीके से यूएसएसआर का खात्मा कराया है वो एक अलहदा बात है, मैं इस वक्त उस तरफ नहीं जाना चाहता। लेकिन जान लीजिए कि वो एक शख्स का कारनामा, वो यहूदी फितनागर, वो रूह मजदक का बरूस, हर कबा होने को है उसके जुनू से तार तार। इसी तरह वो अब्दुल्ला इब्ने सबा, यहूदी फितनागर। आज अहले तशय्यो में से बाद हज़रात कहते हैं कि ये अब्दुल्ला इब्ने सबा ये तो अफसानवी शख्सियत है, इसकी हकीकत कोई थी ही नहीं। हालांकि उनकी अपनी किताब में रिजाल कशी के अंदर उसका जिक्र मौजूद है, और यह भी मौजूद है कि हजरत अली रजी अल्लाह ताला उन्होंने अपने अहद खिलाफत में उसे जिंदा जलवाया है। उसकी वजह क्या थी? ये आया मदीने के अंदर इस्लाम का लिबादा ओढ़कर, इसने चंद अकीदों की इशाब शुरू की। सबसे पहले हजरत अली तो खुदा है, गॉड इनकारनेट, अवतार का तस्वुर, जैसे हिंदुओं में है रामचंद्र जी खुदा का अवतार, और ईसाइत में भी पहले गॉड इनकारनेट का तस्वुर था कि हजरत मसीह खुदा का अवतार, इनकारनेशन ऑफ गॉड। तो इसने कहा कि हजरत अली तो खुदा का अवतार है, खुदा है। नंबर दो, उसने कहा कि हर नबी का एक वसी होता है जिसके हक में वो वसीयत करता है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसी हजरत अली है, लिहाजा खलीफा को अव्वल रोज से हजरत अली है, हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान, ये तो गासिम है, और हजरत उस्मान की खिलाफत थी इस वक्त तो खासतौर पर। फिर उसने जो कबायली असबियत थी उसे भड़काया। पुरानी जो असबियत चल रही थी कुरैश के अंदर, वो दो घराने एक दूसरे के बंदे मुकाबिल थे। देखिए, एक होता है कबीला, एक होता है घराना। हमारे पंजाब में एक कबीला है वट्टू कबीला, उसके घराने बहुत से, माने के, लाले के, फज्जे के, शामद के, यानी कोई लाला था उनमें से बड़ा, उनके बेटे हो गए लाले के, उनकी औलाद, खानदान ये कहलाते हैं। कबीला है ये वट्टू कबीला, तो कबीला था कुरैश, उसमें घराने बहुत थे, बनू हाशिम, बनू मैया, बनू तीम, बनू वाडी, ये बहुत से घराने थे। तो जोटी के दो घराने जो थे वो बनू हाशिम और बनू उमैया, इनके दरमियान चप्पलिश थी, मुकाबला, मुसाबकत, और ये मुसाबकत फिलखैर भी होती थी। अगर उन्होंने गरीबों को खाने खिलाए हैं तो हम उनसे बढ़कर खिलाएंगे, अगर वो हाजियों की खिदमत करते हैं तो हम उनसे बढ़कर करेंगे। तो उनके अंदर ये मुसाबकत अगल खैर भी थी, लेकिन चप्पलिश थी कि कोई हमसे आगे ना निकल जाए, वो समझता था वो आगे ना निकल जाए। पर इस शख्स ने उस पुरानी असबियत को ताजा किया कि हुजूर तो बनू हाशिम में से थे, लिहाजा खिलाफत हक है बनू हाशिम का, ये गासिब है। इससे पहले दो खुलफा जो थे वो ना बनू हाशिम से थे ना बनू मैया से थे। हजरत अबू बकर बनू तीम में से थे, छोटा कबीला था। हजरत उमर बनी अदी में से थे, वो भी छोटा कबीला था। ये हजरत उस्मान पहले खलीफा जो बनू मैया में से थे, जिनकी पुरानी चप्पलिश बनू हाशिम से थी। अब उसको मौका मिल गया
कि पुरानी कबायली असलियत को भड़का है। यह है असल में उस फितने का पस मंजर अब्दुल्ला इब्ने सबा ने जो आकर फैलाया है, और इसकी तफसील में इस मद में नहीं जा सकता, कैसे यह फितना परवान चढ़ा, क्या इन्होंने स्ट्रेटजी इख्तियार की, कि ये क्या करते थे, ग्रोह बनाकर भेजते थे लोगों को। कूफे में जाओ तो वहां पर दमिश के गवर्नर के खिलाफ और मिस्र के गवर्नर के खिलाफ इल्जाम लगाओ, उसने ये किया, वो गबन कर गया, वो ये कर गया, वो खयानत कर रहा है, वो रिश्तेदारों को पाल रहा है, और उस्मान के खिलाफ भी तकरीरें करो रजी अल्लाह तआला अन्हु। दमिश्क में जाओ तो कूफे के गवर्नर के खिलाफ, क्योंकि दमिश्क के गवर्नर के खिलाफ बात करोगे तो लोगों को मालूम होगा कि ये झूठ बोल रहे हैं, लेकिन ये कि वहां तो तुम बात करो कूफे के गवर्नर के खिलाफ और मिस्र के गवर्नर के खिलाफ और हजरत उस्मान के खिलाफ। मिस्र में जाओ तो बात करो कूफे के और शाम के गवर्नर के खिलाफ और हजरत उस्मान के खिलाफ। ये उन्होंने ऐसा उठाया, और उस जमाने में आपको मालूम है ज़राए रस्ल और रसाइल थे नहीं, ना इस फितने की पता चल सका, जब तक कि वो फितना जो है पूरी तरह बरगोबार लाकर तरावर दरख्त नहीं बन गया। उसके नतीजे में हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु शहीद हुए, और खलीफा फिर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को इन्हीं सवाइयों ने, जिन्होंने घेराव किया था, जिन्होंने हजरत उस्मान को शहीद किया है, यही हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के इर्द गिर्द हुए। और हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु भी नहीं चाहते थे खिलाफत की बैठ लेना, लेकिन आखिर क्या करते, क्या वो उम्मत को बगैर खलीफा के छोड़ देते। हजरत जुबैर से कहा गया, उन्होंने नहीं माना, दत कर दी बात। हजरत तलहा से कहा गया, उन्होंने नहीं माना। हजरत अली से कहा गया, अब अशरा मुबशरा में से यही तो थे ना, लिहाजा उन्होंने तो तस्लीम कर लिया, खिलाफत हो गई। लेकिन उसके बाद जो खाना जंगी हुई है, उस खाना जंगी के नतीजे में नोट कर लीजिए कि 1,00,000 के करीब मुसलमान एक दूसरे की तलवारों और नेजों और बर्छियों और तीरों से हलाक हो गए। यह हमारी तारीख का तारीख तरीन बाब है। 5 साल, 4.5 साल हजरत अली की खिलाफत के और 6 महीने हजरत हसन की खिलाफत के रजी अल्लाह तआला अन्हु। इससे क्या हुआ कि एक तरफ तो इस्लाम की जो तौसी हो रही थी, थमता न था किसी से सैले रवां हमारा, वो सैलाब रुक गया, इंटरनल सेबोटाज हो गई ना, अब तो अंदर ही आपसी में तो अगर दस्तों गरीबान हो गए तो बाहर अब क्या तौसी करते हैं, वो तौसी का अमल रुक गया। और यूं समझिए कि जैसे ट्रक अगर कभी चल रहा हो, भरा हुआ हो लोडिंग, और वो चढ़ाई चढ़ रहा हो तो अगर कहीं मोशन टूट जाए, ट्रक को रुकना पड़े, तो ड्राइवर के जान पर बन जाती, इसलिए कि उसको दोबारा स्टार्ट करना, और जबकि वो चढ़ाई पर है, इनक्लाइन पर है, आसान काम नहीं होता, खतरा होता है वो पीछे जो है वो न जाए। और पहाड़ी इलाकों में आपको मालूम है जरा पीछे चले जाने का मतलब जो है बहुत खतरनाक जो है नतीजा निकल सकता है। बहरहाल हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने अपने खिलाफत में एक काम ये किया। अब उसकी क्या मसलहतें थी ये तो उन्हीं के इल्म में होगा, हम कयास कर सकते हैं, और मैं इस तक में नहीं जाना चाहता। अभी तक खिलाफत का मरकज था मदीना मनवरा, हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान, वहीं जहां हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहे थे और जहां पर के हुजूर मदफून थे। लेकिन हजरत अली ने अपना मरकज जो है वो कूफा बना दिया। अच्छा, उसकी एक जाहिरी वजह यह समझ में आती है कि इस्लाम का जो फैलाव हो गया था, वो सल्तनत इतनी वसी हो गई थी कि मदीना मुनव्वरा बहुत जुनूब में और बड़े सहरा को अबूर करके जाना होता था। कूफा जबकि ऐसी मकाम पर था कि जहां से मशरकी रास्ता जा रहा ईरान को, इराक के अंदर तो है वो शहर कूफा, और फिर ईरान और खुरासान और हिंदुस्तान को रास्ता जा रहा है, वहीं से शिमाल की तरफ जा रहा है, शाम की तरफ और तुर्की की तरफ, और वहां से फिर यह कि मगरबी अफ्रीका को भी कंट्रोल करना, जो शिमाली अफ्रीका को भी आसान था। बहरहाल हजरत अली ने कूफा को अपना मरकज बनाया, और नतीजा यह हुआ कि सबाइयों का भी मरकज वही बन गया, क्योंकि उन्होंने अपने आप को गिरदा गिर्द रखा हजरत अली के रजी अल्लाह तआला। अब जाहिर बात है किसी पर्टिकुलर पर्सन के खिलाफ तो कोई मुकदमा मौजूद था नहीं, बल्कि जब जंग जमल हो रही थी, अभी जंग नहीं हुई थी, हजरत आयशा, हजरत तलहा, हजरत जुबैर वो लेकर आए थे लश्कर इस मुतालबे के लिए कि हजरत उस्मान के कातिलों को सजा दी जाए, कसास लिया जाए। हजरत अली रजी अल्लाह तआला से गुफ्तगु शनीद हो रही थी, हजरत अली जो है उसमें आमादा हो गए कि ठीक है, मैं जो भी कातिलीन उस्मान है उनको गिरफ्तार करके सजा दूंगा। ऐन उसी वक्त कूफे की मस्जिद के अंदर जो है 10,000 का मजमा खड़ा हो गया, हम सब कातिल उस्मान,
यो हमसे बदला कहां से होगा। और उन्होंने क्या किया, जाते ही जंग छेड़ दी। जब छिड़ जाए तो या मरो या मारो, इसके सिलावा तो कोई चारा कार होता ही नहीं। एक रात में 10,000 मुसलमान शहीद हुए, जिनमें 2 अशरा मुबशरा में से हजरत जुबैर और हजरत तलहा रजी अल्लाह ताला। तो यह सूरत थी, सबाइयों ने घेराव किया हजरत अली का रजी अल्लाह ताला। हजरत मुआविया दावेदार नहीं थे खिलाफत के, कतल नहीं, उनका सिर्फ एक दावा था और वो ये था कि उस्मान के कातिलों को गिरफ्तार करो, या खुद सजा दो या हमारे हवाले करो, हम उससे किसास लेंगे। इसलिए कि कबीला बनू उमैया का था और हजरत अमीर मुआविया बनू उमैया में से, तो एक खानदानी तौर पर जो है हम किसास लेंगे उनसे जिन्होंने कत्ल किया है हजरत उस्मान को। लेकिन यहां जाहिर बात है कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने कोई तरफ से मुतालबा यह होता था, तुम पहले मेरी बैत करो, मेरे हाथ मजबूत करो ताकि मैं इनके खिलाफ कोई इकदाम कर सकूं। लेकिन उन्हें यह अंदाजा था कि अगर मैंने बैत की तो जाहिर बात है कि हजरत अली तक पहुंचने से पहले पहले मुझे गर्दन उड़ा देंगे ये लोग, इसलिए कि सबाई जो है वो आपको घेरे हुए। बहरहाल एक अजीब उलझाव, एक डायलेमा था जिसकी वजह से ये जंग चलती रही और हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को उन्हीं के शीआने अली ही के अंदर से वो जमात अलैदा हुई थी जिसको हम खवारिज के नाम से जानते हैं। और एक खारजी मुलजिम इब्ने मुलजिम ही ने हजरत अली को शहीद किया रजी अल्लाह तआला। फिर हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु, अब देखिए किस कदर सही बात थी जो हजरत अली रजी अल्लाह तआला ने फरमाई जब उनसे कहा गया कि क्या हम आपके बेटे हसन के हाथ पर बैठ कर लें। रजी अल्लाह तआला फरमाया, ना मैं तुम्हें इसका हुक्म देता हूं ना मैं इससे रोकता हूं, ये तुम्हारा मामला है, अम्र हूं शूरा बैना हूं, तुम अपने बाहमी मशवरे से जो फैसला करोगे ठीक है, मैं ना हुक्म देता हूं ना रोकता हूं। इसका क्या मतलब है, बाप के बाद बेटे की खिलाफत हरगिज हराम नहीं है, वरना कहते कैसे हो सकता मेरा बेटा, नहीं ये नहीं कहा आपने। हजरत उमर से भी कहा गया था कि अपने बेटे को नामजद कर दें अब्दुल्लाह इब्ने उमर को, तो उन्होंने जवाब में क्या कहा, उसे तो तलाक देनी भी नहीं आती। उन्होंने अपनी किसी जौजा को तलाक दी थी और उसमें जो सही तरीन तरीका है वो इख्तियार नहीं किया था, उन्हें तलाक देने तक नहीं आती तो मैं उसे खलीफा बना लू, ये नहीं कहा था कि बाप के बाद बेटा खलीफा नहीं हो सकता, ये तो नहीं कहा, कहीं हराम नहीं है, ना किताब सुन्नत में ना कोई हदीस है ना कहीं कुरान मजीद में। तो हजरत अली ने भी फरमाया रजी अल्लाह तआला, ना मैं रोकता हूं ना हुक्म देता हूं, ये तुम्हारा अपना मामला है। बहरहाल हजरत हसन रजी अल्लाह तआला ने हजरत अमीर मुआविया से सुलह कर ली, खिलाफत उनके सुपुर्द कर दी। देखिए मैं हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान, हजरत अली के साथ हजरत हसन के दौरे खिलाफत को भी खिलाफत राशिदा में से समझता हूं, और तभी 30 साल पूरे होते हैं उस हदीस के मुताबिक कि हुजूर ने फरमाया खिलाफत 30 बरस रहेगी फिर मुलूकियत आ जाएगी। तो हजरत हसन का बहुत बड़ा कारनामा यह है कि उस खाना जंगी का दरवाजा बंद कर दिया, और यह पेशेंगोई थी हुजूर की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हसन को, जब बच्चे थे हुजूर के इंतकाल से पहले, मेरा यह बेटा मुसलमानों के 2 ग्रोहों में सुलह कराएगा, यह हुजूर की पेशेंगोई थी, और वह पेशेंगोई हजरत हसन के इल्म में भी होगी यकीन। बहरहाल उन्होंने सुलह की हजरत अमीर मुआविया के साथ रजी अल्लाह तआला, खिलाफत उनके हवाले कर दी और कुछ शराइत थी तय हो गई, अल्लाह अल्लाह खैर सब। हुजूर की तो यह पेशेंगोई जो है सही साबित हुई कि मेरा यह बेटा मुसलमानों के 2 बड़े ग्रोहों के दरमियान सुलह करा देगा, और सबाइयों ने उन्हें ताने दिए, या आर अल मोमिनीन, ए मोमिनों के लिए मूजिब आर, मूजिब शर्म, तुमने बुजदली दिखाई है, तुमने अमीर मुआविया को खलीफा तस्लीम कर लिया, तुमने बुजदली दिखाई, माज अल्लाह सुम्मा माज अल्लाह सुम्मा माज अल्लाह। अब मैं कुछ बातें हजरत अमीर मुआविया के बारे में कहना चाहता हूं, इसलिए कि वहां इसमें मैंने हजरत मुआविया के बारे में यह तो बहुत शद्दत के साथ कहा था और मैं अब भी उस पर कायम हूं और पूरी तरीके से कायम हूं, मेरा मुस्तकिल मौकिफ यही है कि हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर खिलाफत को हम खिलाफत राशिदा में शामिल नहीं समझते, अहले सुन्नत में से कोई भी नहीं समझता। लेकिन इसके साथ मैंने हजरत अमीर मुआविया के कुछ मनाकिब भी बयान किए थे ताकि पलड़ा जो है तराजू का उसके दोनों पलड़े सामने आ जाए, लेकिन ये वो हिस्सा मेरे इस बयान का निकाल दिया गया, खत्म कर दिया गया, ये मैं नहीं जानता कि इसमें क्या मसलहत देखी गई है, इसमें तो किसी के लिए कोई मामला ऐसा नहीं था किसी के जज्बात को जो है वो ठेस पहुंचाने वाला, क्योंकि मैंने कहा वो खलीफा राशिद नहीं थे, साफ मैंने कहा, बल्कि वो
دور ملوکیت کا آغاز ان سے ہو گیا ہے. بلکہ جب ایک صاحب نے یہ کہا کہ کربلا کے بعد سے دور ملوکیت آ رہی تھی, تو میں نے کہا نہیں جناب, دور ملوکیت تو 20 سال پہلے پوری ہو چکی تھی, شروع ہو چکی تھی. حضرت امیر معاویہ کے بھی 20 سال جو ہے وہ دور ملوکیت میں شمار ہیں. انہیں کسرا العرب بھی کہا گیا, عرب کے کسرا, جو شہنشاہ ایران کا خطاب تھا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, کسرا العرب کہا گیا, عرب کا کسرا یہ. لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ وہ صحابی رسول ہیں رضی اللہ تعالیٰ, حضور کے برادر نسبتی بھی ہیں, حضور کے سالے ہیں, ان کی ہمشیرہ ام حبیبہ حضور کی زوجہ محترمہ ہے, ام المومنین ہیں, ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر کس قدر معتمد علیہ تھے حضور کے کہ کاتبان وہی میں شامل تھے, وہی کی کتابت کرنے والے چند لوگ تھے جنہیں کہ حضور کہتے تھے کہ اب یہ آیت لکھ لو, ان میں سے ایک امیر معاویہ بھی رضی اللہ تعالیٰ. تو بڑے توازن کی ضرورت ہے. دیکھیے صحابہ کرام کا جہاں تک تعلق ہے, اہل سنت کا موقف یہ ہے کہ صحابہ تو کلہم عبود, صحابہ سب کے سب نیک نیت ہے اور ان کی روایت جو ہے قبول کی جائے گی, رد نہیں کی جائے گی, ان پر کوئی جرح و تعویل نہیں ہوگی. اس لیے کہ ان کا تزکیہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا. لہذا یہ تو ہو سکتا ہے کہ کسی صحابی سے کوئی خطا ہو جائے, لیکن وہ خطا اجتہادی ہوگی, نیت کی خطا نہیں ہوگی, نیت کی غلطی نہیں ہوگی. اگر کسی صحابی کی نیت پر حملہ کیا جائے تو یہ اصل میں تانگ ہے, حملہ ہے حضور پر کہ وہ تربیت دے نہیں سکے اپنے ساتھیوں کو. معاذ اللہ, ثم معاذ اللہ, ثم معاذ اللہ, وہ تزکیہ کر ہی نہیں سکے. تین جگہ جو قرآن میں آیا ہے یتلو علیہم آیاتہم ویزکیہم, تو کیا تزکیہ کیا؟ اگر ان کے قریب ترین ساتھی جو تھے, اگر ان کے اندر بھی بدنیتی تھی اور دنیا کی طلب تھی اور دنیا کے اندر اقتدار حاصل کرنے کا جذبہ تھا, تو پھر کیا تزکیہ کیا؟ معاذ اللہ, ثم معاذ اللہ. لہذا صحابہ سب کے سب عدول ہیں اور ان سے اختلاف ممکن ہے, لیکن ان کی نیت پر حملہ نہیں ہو سکتا. تو حضرت امیر معاویہ کی شخصیت ایک چیز ہے, آپ کا دور خلافت دوسری چیز ہے. شخصیت کے اعتبار سے صحابی رسول ہیں, برادر نسبتی ہیں حضور کے صلی اللہ علیہ وسلم, اور پھر یہ کہ اس قدر معتمد علیہ ہیں صحابہ میں سے کہ وہ کاتبان وحی, یہ عام آدمی کے کرنے کا کام نہیں تھا جو وحی کی کتابت کرے اللہ کے کلام کی. البتہ یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے عرض کیا, ان کا دور دور خلافت راستہ نہیں ہے, وہ ملوکیت کا دور ہے. یہ میں نے جیسا کہ عرض کیا, میں نے ایک صاحب نے جب یہ کہا کہ ملوکیت شروع ہو رہی تھی, میں نے کہا شروع نہیں ہو رہی تھی, ملوکیت تو 20 سال پہلے شروع ہو چکی تھی. اسی طریقے سے ایک صاحب نے کہا تھا کہ اسلام کو قائم کرنے کے لیے حضرت حسین میدان میں آئے, میں نے کہا یہ بھی غلط ہے, اسلام تو 60 سال پہلے قائم ہو چکا تھا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے مبارک سے اسلام قائم ہو گیا. جعل حق و زہق الباطل ان الباطل کھانا زہوقا, پھر 30 برس تک وہ کامل شکل کے اندر قائم رہا. تو اسلام جو ہے وہ جو ہے در حقیقت اب قائم کرنے والی بات نہیں تھی, البتہ اس کے اندر زوال شروع ہو گیا تھا. اس زوال کے عمل کو روکنے کے لیے حضرت حسین میدان میں آئے. یہ چیز کو صحیح تاریخی پرسپیکٹو میں رکھنا, تو جس طرح سے دین کو قائم کرنے کے لیے, دین قائم تو کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذین معہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے کیا تھا. ہاں اب جو ہے وہ اپنی اس شاندار حیثیت سے نیچے گرنے لگا تھا, وہ میں بعد میں عرض کروں گا کہ میں نے اسے کیا عرض کیا تھا کہ یہ اس زوال کو روکنے کے لیے کسی طریقے سے یہ اپنی اصل حقیقت میں قائم رہے, یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سعی تھی. اچھا, حضرت امیر معاویہ کے جو 20 سال ہیں وہ پورے امن سکون اطمینان, کوئی جھگڑا, کوئی فساد, کوئی اختلاف, کوئی باہمی فالت نہیں, کچھ 20 سال. یہ بھی تاریخ کی بڑی چشم کشا حقیقت ہے جو عام طور پر لوگوں کے علم میں نہیں ہے. سبائی بھی دبکے رہے, حضرت امیر معاویہ کی حکومت اتنی مضبوط تھی, کنٹرول, کہ ان کو کچھ سر اٹھانے کا موقع نہیں ملا. موجود تھے, دبکے رہے, جیسا کہ میں نے کہا ریولیوشن کے آخری مرحلے پر آ کر جو مخالفین ہیں وہ دب جاتے ہیں کہ پھر دیکھیں گے موقع ملے گا تو پھر لیں گے ان سے حساب کتاب. 20 سال رہے ہیں پورے امن کے. 10 سال کے بعد, یعنی درمیان میں ہے حضرت امیر معاویہ کا عہد خلافت, ایک صحابی جو کہ بزرگ صحابہ میں سے ہے, مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ, وہ آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ دیکھیے امیر المومنین, کتنی بڑی خانہ جنگی رہی تھی مسلمانوں کی آپس میں,
और अब भी अगर आप किसी को नामजद किए बगैर छोड़ गए उम्मत को तो फिर खाना जंगी हो जाए। 1 लाख उस वक्त जो है वो हलाक हुए थे, न मालूम अब कितने हलाक। लिहाजा आप अपनी जिंदगी ही में नामजद कर दीजिए किसी को खलीफा, वलीअहद बना दीजिए। हजरत अमीर मुआविया ने इब्तदान जो है इनकार किया नहीं, लेकिन उनके दलाइल ऐसे थे वजनी, और मैं समझता हूं कि वो बात सही थी जो मुगीरा इब्न शोबा ने कही, इसलिए कि अब सहाबा किराम में से जो किबारे सहाबा थे वो तो सब दुनिया से रुखसत हो चुके थे। अब तो या सिगारे सहाबा रह गए थे जो हुजूर के जमाने में बच्चे थे, हजरत हसन, हजरत हुसैन, अब्दुल्लाह इब्न जुबैर भी बच्चे थे ना, या तो वो थे और या बिल्कुल नौ मुस्लिम थे, और नौ मुस्लिमों में बड़ी तादाद वो थी जो ईरानियों की थी, शामियों की थी, उन्नर की थी, उधर की थी, तो उनको तो जाहिर बात है कि तरबियत नबवी से क्या खिलाफत राशदा से भी अक्सरों बेशतर को कोई हिस्सा मिला ही नहीं। तो इस सूरत में अब वो आला तरीन मेयार पर हुकूमत के निजाम को कायम करना मुमकिन नहीं है। कोई कबायली असबियत जब तक हुकूमत की पुष्ट पर नहीं होगी, हुकूमत मुस्तकम नहीं होगी। ये गोया के एक जिसको कहते हैं कि हकीकत बीनी, वाकईयत पसंदी, एक आइडियलिज्म है और एक रियलिज्म है कि आप फैक्ट्स ऑन द ग्राउंड को गौर करें, सोचें उसके ऊपर और फिर कोई फैसला करें। इस एतबार से फिर हजरत अमीर मुआविया ने बात मान ली और बैत ले ली लोगों से हजरत यजीद के लिए कि ये खलीफा होंगे मेरे बाद, इसको वलीअहदी कहते हैं। अच्छा, उस वक्त 5 अफराद ऐसे थे कि जिन्होंने इससे इख्तलाफ किया, ये बात बहुत अहम है। मेरा किताब क्या है, सानिहा करबला, उसके कुछ नुस्खे आज यहां होंगे, आप लोग पढ़िए उसे गौर से और फैलाइए ताकि हकीकत सामने आए। 5 अफराद कौन थे जो होने चाहिए? अबू बकर फौत हो गए, उनके बेटे अब्दुर्रहमान इब्ने अबी बकर। उमर फौत हो गए, उनके बेटे अब्दुल्ला इब्ने उमर। अब्बास फौत हो गए, उनके बेटे अब्दुल्ला इब्ने अब्बास। जुबैर फौत हो गए, उनके बेटे अब्दुल्ला इब्ने जुबैर। और हजरत हसन जो है उनका इंतकाल हो चुका था, हजरत अली के बेटे हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु मजमाइन। हजरत हसन के बारे में एक फरीक का कहना यह है कि उन्हें जहर देकर हलाक किया गया, अहले तशय्यो का कौल यह है, जबकि अहले सुन्नत कहते हैं कि नहीं, वो अपनी जो भी तभी मौत थी उससे उनकी वफात। लेकिन मैं इसमें नहीं जाना चाहता, इसलिए कि यह माइक्रो हिस्ट्री जो है ना, वो तो एक एक वाक्य के लिए इधर की रिवायात क्या, उधर की क्या है, इनके पास क्या दलाइल, ये मेरा, ये तो किसी रिसर्च स्कॉलर का मौजू है, मेरा मौजू नहीं है। लेकिन बहरहाल ये 5 हजरात थे जिन्होंने वली अहदी की बैत नहीं की, लेकिन हजरत मुआविया इतने हलीम उत्तमा इंसान थे, उन्होंने जबर नहीं किया, कोई तशद्दुद नहीं किया। ठीक है, वली अहदी की बैत नहीं कर रहे, कोई बात नहीं, मेरी बैत तो की हुई है ना, अभी तो मैं जिंदा हूं, बात खत्म हो गई, यही बैत को तो नहीं तोड़ा उन्होंने, फर्स्ट बैत नहीं की। इस एतबार से उन्होंने न कोई तशद्दुद किया, न जबर किया, न कोई मुआख्जा किया। लेकिन जब अमीर मुआविया का इंतकाल हो गया, अब वली अहदी की बजाय वो अब खिलाफत की बैत हुई, सब लोगों ने बैत कर ली। उन 5 में से एक फौत हो चुके थे, हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने अबी बकर फौत हो चुके रसी अल्लाह ताला। 4 थे, इन चारों में एक इख्तलाफ हुआ। 2 की राय यह थी, अब्दुल्ला इब्ने उमर, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास, कि अगरचे यह काम गलत हुआ है, इस्लाम की रूह के मनाफी हुआ है, यह बादशाहत की बुनियाद पड़ रही है, लेकिन यह बात ऐसी नहीं है कि इसकी बिना पर हम खाना जंगी शुरू करवा दें, उम्मत के अंदर खून खराबा करवाएं, फसाद करवाएं। लिहाजा उन्होंने बैठ कर ली। अब कोई अगर यह कहे माज़ अल्लाह कि वो बिक गए थे यजीद के हाथ में, माज़ अल्लाह, सुम्मा माज़ अल्लाह, वही बात आप इख्तलाफ कर सकते हैं कि उन्हें नहीं करनी चाहिए थी, ये कोई राय रखे, मुझे इख्तलाफ नहीं, लेकिन उनकी नीयत पर हमला करेंगे तो हमला मोहम्मद रसूलुल्लाह पर होगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब्दुल्लाह इब्ने उमर कौन है, पिछली हदीसें उनसे जो है वो मनकूल है। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास कौन है, जिन्हें हुजूर ने जो है इनके लिए दुआ की थी, ए अल्लाह फक्तहु फिद्दीन वअल्लिमहु तावील, ए अल्लाह इस नौजवान को दीन का फहम अता कर और कुरान की तावील और तफसीर का इल्म अता कर, हिब्रुल उम्मा कहलाते हैं। वो कहीं पैसों और टकरों के बस बिक जाने वाले नहीं थे, उन्होंने उम्मत की मसलहत देखी, नीयत जो है उस पर हमला न कीजिए, अलबत्त इख्तलाफ का हक आपको हासिल है। 2 हजरात जो है डटे रहे कि नहीं, हमें कमवट में
रेजिस्ट करना है। अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर उम्र के एतबार से वो बड़े हैं। मुसलमानों में सबसे पहले विलादत मदीने में जाकर जो हुई है वो अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर की हुई है। हिजरत करके जब मुहाजिरी वहां पहुंचे कुछ अरसे तक किसी के यहां कोई औलाद नहीं हुई तो लोगों ने ताने देने शुरू कर दिए कि मालूम होता है कि यहां आकर ये मक्के के रहने वाले जो है कमजोर हो गए हैं, इनके यहां औलाद ही नहीं हो रही। तो जो अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर की विलादत हुई है ये हजरत अबू बकर के नवासे हैं, हुजूर के ज़ौजा मोहतरमा हजरत आयशा की बहन हजरत देखिए अभी नाम निकल गया है जी हजरत अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा अदहुमा, ये उनके साथ दादे हैं हजरत जुबैर के बेटे। इनका फैसला हुआ कि हमें रजिस्टर करना है कम वट में एट एनी कॉस्ट। हजरत हुसैन इब्न अली रजी अल्लाह ताला अन्हुमा का भी फैसला हुआ कि हमें रजिस्टर करना है कम वट में। अलबत्त इन में भी एक इख्तलाफ हो गया, यानी ये दो तो जुड़े रहे, इन दो में इख्तलाफ हो गया। अब्दुल्लाह इब्न जुबैर का कहना यह था कि हमें हिजाज में रहना चाहिए, यह सरजमीन है जिसमें नबूवत की बरकात सबसे ज्यादा है, यहां हम मजबूत किले के अंदर हैं, हमें यहां से जो है रजिस्ट करना चाहिए और खत्म करना चाहिए इस निजाम के अंदर जो खराबी आ गई उसको। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला के पास खतूत का तांता बना हुआ था, कूफे से लोग खत लिख रहे थे, आइए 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 हम आपके हाथ पर बैठ करेंगे, हम आपके हाथ पर बैठ करेंगे, हम आपके हाथ पर बैठ करेंगे। यही वो कूफा जो हजरत अली का दारुल खिलाफा रहा था और जो फिर सबाइयत का गढ़ बन गया था। चुनांचे हजरत हुसैन ने हजरत मुस्लिम बिन अकील को भेजा वहां पर कि मेरे नुमाइंदे की हैसियत से जाकर वहां पर बैठ लो। 10-12 हजार अफराद ने बैठ कर लिया, लेकिन उसके बाद यजीद की तरफ से गवर्नर बना के भेजा गया इब्ने ज़ियाद को। इब्ने ज़ियाद ने आकर जो तशद्दुद किया और सख्ती की तो सब के सब बैत तोड़कर और सब मुनहरिफ हो गए। मुखलिसीन तो वो थे नहीं, अलकूफी लायूफी, कूफी जो है वो तो कोई वादा वफा करने वाला होता ही नहीं, बैत तोड़ दी। फबन नका सफा इनमा यंतुश वाला नफसी, बैत के बाद बैत तोड़ देना बहुत बड़ा गुनाह है, तोड़ दी। उधर इतला मिल गई हजरत हुसैन को, चल चुके थे वो रास्ते में थे कि वहां तो मुस्लिम बिन अकील शहीद हो गए और सब लोगों ने बैत तोड़ दी। अब वापस जाना चाहते थे लेकिन मुस्लिम बिन अकील के बेटे जो है अड़ गए। ये अरब की अपनी एक जो है पुरानी उनकी हबीयत और उनका कबायली निजाम कि अब हम अपने वालिद के खून का किसास लिए बगैर नहीं जाएंगे। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला की मुरव्वत और शराफत, ये मेरा साथ देने के लिए आए थे, अब मैं इनका साथ ना दूं तो ये तो शराफत और मुरव्वत के खिलाफ है। कहा अच्छा चलो चलते। वहां जाकर भी ऐन अपने मैदान के अंदर भी हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला ने तीन चीजें पेश की उन कूफियों के लश्कर के खिलाफ। सबसे बड़ा लश्कर तो लश्कर के अंदर सबसे बड़े तो कूफी थे जिन्होंने बैठे की हुई थी हजरत हुसैन के साथ। देखो मुझे जाने दो वापस हिजाज की तरफ, या मुझे सरहदों पर भेज दो ताकि मैं काफिरों के साथ जंग करते हुए अपनी जान दे दूं, या मुझे यजीद के पास जाने दो मैं अपना मामला उससे तय कर लूं। लेकिन कूफियों को यह गवारा नहीं था, अगर ये यजीद के पास पहुंच गए तो हमारा कच्चा छट्ठा चिट्ठा बयान कर देंगे कि मुझे तो इन लोगों ने बरगलाकर बुलाया था। इसलिए कि देखिए हजरत अमीर मुआविया के 20 सालों के दौरान मैं बता चुका हूं उनकी हुकूमत इतनी मुस्ताकम थी कि उसके खिलाफ कोई फितना उठाना मुमकिन नहीं था। अब क्योंकि चेंज ओवर हुआ था और चेंज ओवर में आपको मालूम होता है कि एक जिसको कहते हैं एवरीथिंग इज इन द मेल्टिंग पॉट, अभी तो ये दरमियान के अंदर मामला है तो उन्हें मौका मिला, सर उठाया हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को जो खतूत लिखे जिसके थैले के थैले बोरियों की बोरियां भरी हुई हजरत हुसैन के साथ थी, वो कहा कि आइए हम आपसे बैठ करेंगे, उन्होंने नहीं माना। और असल में हजरत हुसैन के कातिल वो कूफी है, वो बुज़दिल, वो मुनाफिक जिन्होंने बैठ करके बैत तोड़ी और अब वो आ गए कि अगर ये हुसैन रजी अल्लाह तआला नो बचकर कहीं यजीद के पास पहुंच गए तो फिर हमारा कच्चा चिट्ठा जो है वो सामने आ जाएगा और हमारी फिर शामत आ जाएगी। लिहाजा उन्होंने कत्ल किया हजरत हुसैन को रजी अल्लाह तआला। एक बात जो लामा डॉक्टर कल्ब सादिक ने फरमाई और मैं मुझे मेरे इल्म में यह बात पहले नहीं थी, वो ये कि हजरत हुसैन के कत्ल का फतवा एक बहुत बड़े मुफ्ती ने दिया था। यह बात भी जरा समझ लीजिए,
हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु के कत्ल का फतवा एक बहुत बड़े मुफ्ती ने दिया था। क्यों दिया था? इसलिए कि हुजूर की अहादीस मौजूद है कि जब एक शख्स की एक खलीफा की बैत हो जाए तो दूसरा अगर खड़ा हो तो उसे कत्ल कर दो। खुली हदीस। इसीलिए बहुत बड़े मुफस्सिर भी हैं, फकीह भी हैं, काजी इब्नुल अरबी रहमतुल्लाह अलैह, एक इब्ने अरबी हैं अलिफ लाम के बगैर, इब्ने अरबी, वो बहुत बड़े सूफी हैं, फलसफी हैं, अंदलुस के हैं। ये काजी इब्नुल अरबी हैं जिन्होंने कुरान की तफसीर लिखी है इस एतबार से कि सिर्फ उन आयात की तफसीर जिनसे के फिकही अहकाम जो है उनका इस्तेमाल होता है। ये दो तफसीरें इस तौर से लिखी गई हैं कुरान मजीद की, अहकामुल कुरान उनका नाम है दोनों का, जिनमें से एक जो है काजी इब्नुल अरबी की है। उनका एक जुमला नकल होता है, कुतल हुसैन उब सैफ जद्द ही, हुसैन कत्ल हो गए अपने ही नाना की तलवार से। वो तलवार क्या थी? जब किसी की बैत हो चुकी हो फिर कोई खड़ा हो मुद्दई खिलाफत, मेरे नजदीक हजरत हुसैन मुद्दई खिलाफत नहीं थे। ये बात उस वक्त सामने लोगों के नहीं आई, बल्कि हुकूमत ने ये बावर करा दिया कि ये तो बागी है, ये मुद्दई है खिलाफत के। उन्होंने तो दावा नहीं किया खिलाफत का, वो तो सिर्फ उस अमल को रोकने के लिए मैदान में आए थे। और इस बात को अच्छी तरह समझ लीजिए कि उस वक्त तक ये जो तसव्वुर आज हमारे पास है कि रियासत अलहदा है, हुकूमत अलहदा है, स्टेट ऑफ पाकिस्तान, वी आर लॉयल टू द स्टेट ऑफ पाकिस्तान, हम रियासत पाकिस्तान के वफादार हैं, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के वफादार नहीं है, वी आर नॉट लॉयल टू द गवर्नमेंट। गवर्नमेंट तो कभी बेनजीर की थी, हम उसके खिलाफ तहरीक चला रहे थे, या कभी किसी और की थी उसके खिलाफ तहरीक चल रही है, या कभी उसके हक की थी उसके खिलाफ तहरीक चल रही है। गवर्नमेंट को बदलना तो आवाम का हक है, आज उस वक्त नहीं था, उस वक्त रियासत और हुकूमत का कोई फर्क नहीं था, लिहाजा जो हुकूमत से इख्तलाफ करे गोया के बागी है। ये है असल में वो पेचीदा मसला कि क्यों किसी मुफ्ती ने फतवा दे दिया, इसलिए कि उस वक्त तक रियासत और हुकूमत का फर्क वाजे नहीं था दुनिया पर। यह तो अभी कुछ 100-150 साल की बात है कि आज हमारा जो पॉलिटिकल साइंस का एवोल्यूशन हुआ है वो स्टेज तक पहुंच गया है कि स्टेट अलहदा है, हुकूमत अलहदा है। हुकूमत तो स्टेट के तीन ऑर्गन में से एक ऑर्गन है, एडमिनिस्ट्रेशन हुकूमत की है, जुडिशरी है और लेजिस्लेचर है, तीन ऑर्गन से बड़े बड़े उनमें से एक है। तो हुकूमत को बदलना तो आवाम का हक है, चाहे वो वोट के जरिए बदले, चाहे एजुकेशन, अगर पूरा मन एजुकेशन है उससे हुकूमत को बदलने का हक हासिल है दस्तूरी तौर पर हर एतवार से। उस वक्त यह नहीं था, लिहाजा सूरत हाल यह बन गई कि हुकूमत वक्त ने बावर करा दिया मुसलमानों को, वरना सोचिए नवासा रसूल को कत्ल करना तो आसान काम था। आखिर सब कलमा गो थे कि नहीं थे? कलमा गो तो थे ना, और हुजूर से अकीदत और मोहब्बत में कमी। लेकिन यह कि फतवा अगर एक बहुत बड़े मुफ्ती का, जो कि हजरत अल्लामा डॉक्टर कल्बे साकित सादिक साहब ने फरमाया, मुझे उस मुफ्ती का नाम भी मालूम नहीं कि एक मुफ्ती ही का फतवा था वो, जिसके बिना पर अब किन लोगों ने हजरत हुसैन को कत्ल किया। और यही वजह है कि उन्होंने फिर खेमों को भी आग लगा दी भाई। हालांकि देखिए, अगर दुश्मनी का इंतकाम होता तो हजरत अली बिन हुसैन जो बीमार थे, जो बाद में ज़ैनुल आबदीन रहमतुल्ला अलैह के नाम से फिर ये अहले तशय्यो के चौथे इमाम मासूम हैं, हजरत अली, हजरत हसन, हजरत हुसैन और फिर हजरत अली बिन हुसैन ज़ैनुल आबदीन रहमतुल्ला अलैह, क्या उनको भी कत्ल कर देते? हजरत हुसैन की नस्ल ही खत्म हो जाती, लेकिन नहीं किया। आग क्यों लगाई? आग इसलिए लगाई कि वो जो डॉक्यूमेंट्री प्रूफ है हमारी गद्दारी का, यजीद के खिलाफ हजरत हुसैन को जो हमने दावत दी, वो जो डॉक्यूमेंट्री प्रूफ खुद खतूत की शक्ल में मौजूद है वो खत्म हो जाए, डिस्ट्रॉय हो जाए। इसके लिए उन्होंने खेमों में आग लगाई। बहरहाल ये है तारीखी पस मंजर, यह उसी सबाई फितने का तसलसल है जिसने सबसे पहले हजरत उस्मान की जान ली रजी अल्लाह तआला अन्हु। 5 साल तक मुसलमानों में खाना जंगी रखी है, हजरत अली को फिर शहीद किया, और उसके बाद जो है 20 साल हजरत अमीर मुआविया के तो सर नहीं उठा सके। लेकिन फिर जब एक चेंज ओवर हो रहा था तो उस वक्त उन्होंने मौका गनीमत समझा कि अब खड़े हो जाओ और अब दोबारा एक फितना जो है उसको उम्मत के अंदर पैदा कर दो। अच्छा, इस मामले में एक बात जो मैंने वहां कही कि हमारे यहां शायराना जो
मुबालगा आमेजी है। यह मेरी गुफ्तगू का हिस्सा उन्होंने हजफ कर दिया है। और मैंने एक सुन्नी शायर, बहुत बड़े आलिम, जिनके हवाले से आज भी मेरी तकरीर होगी खालिक दीना हॉल में, मौलाना मोहम्मद अली जौहर के शेर के हवाले से कहा कि कत्ले हुसैन असल में मरगे यजीद है, इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। मैंने कहा बिल्कुल मुहम्मद शेर है, इस्लाम मरा ही नहीं था, जिंदा होने का क्या सवाल। और अगर किसी दर्जे में मुजमहिल या जख्मी हुआ था तो वो तो रहा, करबला के बाद भी रहा, यजीद की हुकूमत भी रही, बनू मैया की हुकूमत भी चली, कोई तब्दीली तो नहीं आई। ये क्या कह रहे हैं, इस्लाम जिंदा होता है करबला के बाद। मैंने कहा इस्लाम मरा नहीं था। जैसे मैंने ये कहा कि मुलुकियत जो है वो अब शुरू नहीं हुई, मुलुकियत तो 20 बरस पहले शुरू हो चुकी थी हजरत अमीर मुआविया के, लेकिन जाहिर बात है कि हजरत हसन ने, हजरत हुसैन ने उसको कबूल किया। और हजरत हुसैन ने तो फिर 10 साल तक वली अहदी जो थी चाहे बैत नहीं की, लेकिन उसके खिलाफ मैदान में आकर चैलेंज तो नहीं किया। इस एतबार से यह मामला जो इस्लाम जिंदा होता है करबला के बाद, यह बेतुकी बात है। हां, हजरत शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह की अगर मैं तशबीह को, तमसील को सामने रखूं तो इस्लाम की इमारत 6 मंजिला है, 6ठी मंजिल टॉप की वो गिर गई, 5 मंजिलें इंटैक्ट थी, इस्लाम मरा नहीं था। अदालत में शरीयत के मुताबिक फैसले हो रहे थे, काजी थे, मुफ्ती थे, शरीयत नाफिज थी, इस्लाम कहां मरा था। जबकि खुद कह रहे हैं अल्लामा कल्बे साजिद के एक मुफ्ती के फतवे से हजरत हुसैन को कत्ल किया गया। अब वो मुफ्ती की राय उसकी बदनीयती हो जो भी हो वो जाने, अल्लाह जाने, लेकिन आम मुसलमान क्या करें। इस पहलू से इस्लाम मरा नहीं था। हां, एक मंजिल गिर गई थी, वो गिरी रही 1000 बरस तक गिरी रही, यहां तक के आकर मगरबी इंपीरियलिज्म ने उसके गिराया, मलूकियत का मुकाबला खत्म किया और वो जबरियन मलूकियत दूसरी आ गई, वरना वही बादशाही चली है। बल्कि दौरे बनू मैया में वो बादशाही पूरी तरह उसने बालों पर नहीं निकाले थे, असल बारों पर तो उसने निकाले हैं दौरे बनू अब्बास में आकर। और फिर सलातीन जो है तुर्क, जो खुलफाए तुर्क खुलफा है, उनका भी बादशाह थी और क्या था, वो खिलाफत तो नहीं थी। तो ये तो इस्लाम में जो भी नक्श वाकई हो गया था, कभी वाकई हो गई थी, वो जू की तू बरकरार रही, इसको भी तस्लीम किया। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करके कहता हूं कि दोनों हजरात, दोनों शिया दानिश्वर और बड़ी आला सतह के जो शिया आलिम थे, उन्होंने इस बात को तस्लीम किया और मेरी इस बात को चैलेंज नहीं किया। असल में तीसरी बात मैंने ये कही कि देखिए हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की इस शहादत के बाद, उसके बाद वाकई हर्रा भी हुआ जो वाकई करबला से भी बाद इतबारात से ज्यादा भयानक और ज्यादा घिनौना वाकया, बनू मैया की तारीख है जिसको लोग जानते ही नहीं। मदीना के कुछ लोगों ने बगावत की और उन्होंने उसके खिलाफ फौज भेजी और फौज को जो मदीना फतह कर लिया, 3 दिन के लिए हलाल कर दिया, जो चाहो करो, या जिसे चाहो मारो, जिसे चाहो लूटो, जिसका घर चाहो बर्बाद करो, जिस औरत को चाहो रेप करो। और यह मदीना तो नबी के अंदर हुआ, तो काट खाने वाली मुलुकियत के अंदर बहुत से वाकयात हुए। अब्दुल्ला इब्ने जुबैर खड़े हुए, उन्होंने हुकूमत कायम की थी, लेकिन यह कि वो तो 6 साल के लिए कामयाब भी रहे, एक हुकूमत कायम की, बनू मैया के हाथ पर बैठने की, बिलाखिर उनकी हुकूमत भी खत्म हो गई। फिर हजरत जैद खड़े हुए, उन्होंने बगावत की, वो भी नाकाम रह गए। फिर बनू अब्बास में खड़े हुए हजरत नफ्स जकिया, हजरत हसन रजी अल्लाह तआला के औलाद में से, वो भी नाकाम हो गए, शहीद हो गए। फिर ये समझ लिया गया कि अब ये जहां तक 6ठी मंजिल है वो तो दोबारा तामीर नहीं हो सकती, ये तो जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसके पास ताकत होगी उसकी हुकूमत होगी, जिसका कबीला ज्यादा कवी होगा, जिस कबीले में ज्यादा असलियत होगी, मजबूत होगा, मुत्तहिद होगा, ताकतवर होगा, उसी की हुकूमत होगी। अलबत्त उसके नीचे लोगों के अखलाक की इस्लाह करो, सूफिया किराम ने वो काम अपने जिम्मे लिया, और बिल्कुल वही काम है कि जो अइम्मा अहले बैत करते रहे। हजरत हसन की औलाद में फिर हजरत अली बिन हुसैन रजी अल्लाह, हजरत हुसैन की औलाद में फिर इमाम मोहम्मद बाकिर, इमाम मोहम्मद जाफर सादिक, और उसके बाद भी 5 और, किसी ने बगावत नहीं की। जैसे उलमाए किराम काम कर रहे थे और जैसे सूफियाए किराम काम कर रहे थे, ऐसे ही वो मुसलमानों की इल्मी तरबियत, रूहानी तरबियत और तस्किया कर रहे थे, किसी ने हुकूमत को चैलेंज नहीं किया।
नोट कर लीजिए इस बात को। हजरत अली ने भी चैलेंज नहीं किया था, हजरत हसन ने चैलेंज नहीं किया, खुद सुना कर ली। तो अइम्मा अहले बैत जो 12 ये गिनते हैं, जिनमें से आखिरी जो है हजरत महदी को तो अभी जाहिर होना है, उनके अकीदे के मुताबिक वो रूह पोश है, वो जाहिर होंगे। लेकिन 11 हजरात के बारे में यह कि हजरत हुसैन के सिवा किसी ने भी चैलेंज नहीं किया मुफ्ती के निजाम को, और हजरत हुसैन ने भी इस मुगालते पर किया कि कूफी साथ देंगे, और यह मौका है कि यह जो छठी मंजिल इस्लाम की गिर गई है इसे दोबारा काबिल कर दिया जाए। उन्होंने खिलाफत का दावा नहीं किया था, यह उन्हें अवाम को मुगालते में मुबतला किया गया कि यह खिलाफत का मुद्दा ही होकर सामने आया। जैसा कि मैंने आपसे कहा था, अमीर मुआविया ने हजरत अली के अहदे खिलाफत में कभी खिलाफत का दावा नहीं किया, मुद्दई खिलाफत नहीं थे वो। वो तो ये कहते थे कि कातिलान हुसैन जो है, कातिलान उस्मान को सजा दो, कसास दो, बस। इसी तरह हजरत हुसैन ने भी, अब देखिए इस जमन में इसमें कोई शक नहीं है, हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की जो शहादत हुई है, उनके साथियों की, अज़्ज़ा व अक़ारिब की, तारीख इंसानी में ये अज़्म, हिम्मत, शुजात, मुसाबरत, सब्र, इस्तक़लाल, इस्तिकामत, इसकी बहुत रोशन मिसाल है, बहुत रोशन मिसाल है, बहुत रोशन मिसाल है। लेकिन इससे तारीख की रफ्तार पर कोई असर नहीं पड़ा। वो जो मलूकियत आ गई थी वो और गहरी से गहरी होती चली गई। वाकया करबला के बाद तो वाकया हर्रा हुआ, मैंने गिनवा दिया, उससे ज्यादा तो मेरे ख्याल में कि और हमारे लिए लायक शर्म जो है कोई वाकया है ही नहीं इस पहलू से। लेकिन हजरत हुसैन का एक, अब उनको ये कि मैं, मतलब ये कि अगर मैं इनके हाथ पर बैत कर लेता हूं, जो कि उस वक्त सामने मौजूद थे, कि यजीद की बैत तुम्हारे हाथ पर करता हूं, तो गया कि अपने आप को सरेंडर कर देते। वही खतरा जो अमीर मुआविया को था, मुझे वो तो पहुंचने भी नहीं देंगे अली तक रजी अल्लाह तआला अन्हु, और मुझे पहले ही शहीद कर देंगे। यही खतरा हुसैन को था रजी अल्लाह तआला अन्हु, कि मुझे यजीद तक पहुंचने नहीं देंगे, पहले कत्ल कर देंगे। और वैसे भी ये एक शराफत, मुरव्वत और हमीयत और गैरत और इज्जत नफ्स का तकाजा भी था कि भाई मामला है यजीद का, मेरा मुझे वहां जाने दो, अल्लाह ला खर्फ ना, यू कैन एस्कॉर्ट मी, मेरे दाएं बाएं चलो ताकि मैं कहीं और भाग ना जाऊं तुम्हारे ख्याल में, मुझे वहां पहुंचा दो, मैं वहां पर जाकर उसे मामला कर लूं। लेकिन उन्होंने कत्ल किया, असल कातिलान कूफी, वही सबाई। अलबत्ता यह है कि इस वाकये की जो यादगार है, इसमें कोई शक नहीं है कि उसने मुसलमानों में से एक ग्रोह के दिल में कुर्बानी और शहादत का जज्बा बहुत पैदा किया, इसमें कोई शक नहीं। और जिस तरीके से कि आशूरा मुहर्रम में याद मनाई जाती है, जिस तरीके से उसने अहले तशय्यो के अंदर कुर्बानी का जज्बा बे इंतहा पैदा कर दिया, अगरचे वो जज्बा बरूए कार नहीं आता, इसलिए कि उनके यहां ये अकीदा है, ये तय है कि जब तक हजरत महदी जाहिर नहीं होंगे, हम किसी के खिलाफ बगावत नहीं करेंगे। ये पूरी तारीख में उनका मामला रहा, तमाम जो है अइम्मा अहले बैत का मामला रहा, जब तक महदी नहीं आते, कीप सिटिंग एंड कीप वेटिंग, वेट एंड सी, दैट्स ऑल। ये तो खुमैनी साहब ने किया है, आयतुल्लाह खुमैनी साहब ने, कि उन्होंने ये ईरान के शियों को बावर कराया कि भाई जब आएंगे हजरत महदी आ जाएंगे, लेकिन हम अब हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहे, बातिल को चैलेंज भी ना करें, हमें कुछ तो करना चाहिए, वो हाथ पांव हिलाने चाहिए, और कुछ नहीं तो महदी का रास्ता जो है साफ करना चाहिए, तमहीद करनी चाहिए, उनके रास्ता हमवार किया जाए। तो ये उनकी बड़ी अजमत है आयतुल्लाह खुमैनी साहब की, अहले तशय्यो ईरान के जो है उन्होंने ये बात मनवा ली कि हम बिल्कुल इनर्ट नहीं बैठे रहेंगे, बल्कि अब उन्हें नाइब इमाम करार देकर और विलायत फकीह के फलसफे के हवाले से, ये दो चीजें उनकी जो है बुनियादी फलसफे की है, वो इस वक्त मेरा मौजू नहीं है, उन्होंने आवाम को ऐसा खड़ा किया है कि 20,000 से लेकर 30,000 के दरमियान इंसानों ने जाने दे दी, औरतों के जुलूस निकले, शीरखार बच्चा गोद में है औरत के, और गोली खा रही है, मर रही है, गिर रही है। आप सोचिए जिंदगी कितनी अजीज होती है, और शीरखार बच्चे के लिए मां की जो जिंदगी है, उस मां को अपनी अपनी जिंदगी कितनी अजीज तर होगी कि अपने लिए नहीं तो इस बच्चे के लिए मुझे जीना है, लेकिन नहीं, गोलियां खाई तो गिरी। ये जज्बा उन्हीं में है। वाकया ये है कि अहले सुन्नत के अंदर ये जज्बा ना होने के बराबर है, ये मैं वाशगाफ अल्फाज में कह रहा हूं।
पूरे आलम इस्लाम में सिर्फ शिया ईरान ऐसा निकला है कि जिसने बादशाहत का खात्मा किया, बाकी सऊदी अरब में बादशाहत बैठी हुई है, डटकर बैठी हुई, अरबों डॉलर का एक एक महल बनता है उन बादशाहों का। और सुन्नी सुन है, सुन, कोई हरकत नहीं। वो तो अब जो हरकत हो रही है वो एंटी अमेरिकन हरकत है जो हो रही है, वो दर हकीकत वो मसला बिल्कुल दूसरा है जो इस वक्त हो रहा है। लेकिन ये कि आलम इस्लाम में कोई तहरीक ऐसे नहीं उठी है, ये अहले तशय्यो में है, जो बिल्कुल इस्तिस्नाई बात है कि उन्होंने जो है ऐसा बादशाह जिसको कहा जाता था कि इसका जो असलाह खाना है वो एशिया में सबसे बड़ा असलाह खाना है, जो 2500 साल पुरानी जो एक अजमत थी ईरान की उसको दोबारा ताजा और जिंदा करना चाहता था, 2500 साल बरसी उसने मनाई थी, उसके लिए शहर आबाद किया था, क्या खुसो या सायरस या जुल्करनैन कुरान मजीद की सलाह में उसकी यादगार बनाई थी, और वो सोच रहा था कि वही अजमत दोबारा ईरान की होगी जो कह खुसरो के जमाने में थी, जिसका कुरान मजीद में सूरह काफ के अंदर जिक्र है, मशरकी फतूहात, मगरबी फतूहात, शिमाली फतूहात। तो वो बादशाह जो उसको भागना पड़ा हुआ कुर्बानी की वजह से। तो ये जो है वाकया करबला ने, इसमें कोई शक नहीं है कि एक ऐसी मशाल रोशन की है जिसको कि हर शख्स को देखना चाहिए। यह भी इंसान, जैसे कि इकबाल ने एक शेर कहा था गालिब के लिए, फिक्र इंसान पर तेरी हस्ती से ये रोशन हुआ है, परे मुर्गे तखय्युल की रसाई ताक हो जा। तो फिक्र इंसान पर हजरत हुसैन की कुर्बानी से यह वाजे हुआ है कि इंसान किस हद तक जा सकता है कुर्बानी देने के लिए अपने किसी मकसद के लिए। मकसद उनका जो था, मैंने इसीलिए आयत पढ़ी थी माज अल्लाह सुमा माज अल्लाह। मैं एक आखिरी बात जो कह रहा हूं वो नोट कर लीजिए, एक खास इंतहाई नुक्ते नजर के आम किए जाने की वजह से सुन्नियों में भी एक इंतहाई रद्द अमल पैदा हुआ है, एक्सट्रीम राइटिस्ट सुन्नी। अगर एक तरफ से हमला किया गया है हजरत उस्मान की नीयत पर, उनकी उनको खयानत का इल्जाम लगाया गया, उन पर अकरबा परवरी का इल्जाम लगाया गया, हजरत अबू मूसा शरीफ पर खयानत और गद्दारी का इल्जाम लगाया गया, ये सारी चीजें अगर सहाबा इकराम के ऊपर हुई हैं, अमीर मुआविया पर, अमीर और अम्र इब्न अल-आस पर, तो जवाब में कुछ लोग खड़े हो गए, हजरत अली वो इख्तियार के तालिब थे, माज अल्लाह सुम्मा माज अल्लाह सुम्मा माज अल्लाह। ये अहले सुन्नत का मौकफ नहीं है। हजरत हुसैन इख्तियार के तालिब थे, हरगिज नहीं, हरगिज नहीं, हरगिज नहीं। वही उसूल जो मैंने बताया था सबके लिए लागू रहेगा, वो अमीर मुआविया के लिए है तो हजरत अली के लिए भी, हजरत हुसैन के लिए भी है। ये नेक नीयत है, आप उनकी किसी राय से इख्तलाफ कर सकते हैं लेकिन उनकी नीयत पर हमला नहीं करेंगे। नीयत पर हमला करेंगे आपका ईमान बिर रिसालत जो है वो बदबू हो जाता है। ये रसूल के साथ भी, रसूल ने इनका तज़किया किया, यतलू अलैहिम आयातिही वयुज़क्कीहिम, उसका सारा अमल मोहम्मद का किया हुआ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो सहाबी के मामले में ये हमारे यहां इनको अहले सुन्नत जो है जो मोतदिल मिजाज के, और अक्सरियत उनकी ही तो चंद लोग हैं, जरा कलम चला लेते हैं तो उनकी बहुत सी कुछ छोटी छोटी किताबें भी शाये हो गई हैं बहुत, लेकिन उन्हें अहले सुन्नत ने करार दिया नासबी या खारिजी। जैसे खवारिज ने कहा था हजरत अली भी काफिर है और हजरत अबीर माविया भी काफिर है, अमर बिलास भी काफिर है, माज अल्लाह सुबह माज अल्लाह, ऐसे ही कुछ लोग हजरत हुसैन पर भी इल्जाम लगाते हैं कि इख्तदार की हविस और तलब के अंदर उन्होंने ये सारा सफर किया था, और बस ये है कि वो जो बाजी थी वो हार गए। अल्लाह अल्लाह हसल्ला, इससे आगे क्या है मामला, नहीं माजल्ला सुबह माजल्ला। इसीलिए मैंने आयत आज जो पढ़ी थी एक और, जो बहुत बज़ाहिर आपको मालूम हुई होगी, गैर मुतालिक है मेरे आज के उनवान से, तिलकत दारुल आखिरतु नजअलुहा लिल्लज़ीन ला युरीदून उलुवन फिल अर्ज़ वला फसादा। ये सूरह कसस के आखिरी आयात में से, देखो ये आखिरत का घर जो है वो हम खास कर देंगे उन लोगों के लिए जो इस जमीन में अपने इख्तदार के तालिब नहीं होते। जमीन में इख्तदार के तालिब हो गए फसाद हो जाएगा, तुम भी तालिब मैं भी तालिब, झगड़ा होगा, लड़ाई होगी, दंगा होगा, फसाद होगा। तिलकत दारुल आखिरत तो नजअलुहा लिल्लज़ीन ला युरीदून उलुवन फिल अर्ज़ वला फसादा। जो लोग जमीन में अपने इख्तदार के तालिब और उसके नतीजे में फसाद पैदा करने वाले नहीं हैं उनके लिए हमने आखिरत का घर खास किया है। वल आकिबतु लिल मुत्तकीन, और आकिबत जो है अंजाम कार आखिरत जो है वो तो मुत्तकियों के लिए है। इसी में आएंगे सब सहाबा किराम, खा वो हजरत अली है रजी अल्लाह तआला अन्हु, और खा वो
حضرت امیر معاویہ ہیں، حضرت عثمان ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما، خواہ حضرت حسن ہیں، حضرت حسین ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما، خواہ عبداللہ ابن زبیر ہیں، خواہ عبداللہ ابن عباس ہیں، خواہ عبداللہ ابن عمر ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین. اس اصول کو سامنے رکھ کر اختلاف آپ کر سکتے ہیں کسی سے بھی، لیکن کسی کی نیت پر حملہ کریں گے تو اصل میں آپ کا ایمان بالرسالت مجروح ہو جائے گا. علی کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا نائب بنا کر چھوڑا تھا جب غزوہ تبوک میں جا رہے تھے مدینے میں. حضرت علی نے کہا بھی کہ مجھے آپ عورتوں کے ساتھ بٹھا کے جا رہے ہیں. فرمایا تمہارا مقام میرے ساتھ وہی ہے جو موسیٰ کے ساتھ ہارون کا تھا. ہارون کو چھوڑ کر گئے تھے نا یہودیوں کے پاس جب گئے تھے تورات لینے کے لیے، تو تمہارا وہی مقام ہے میرے ساتھ. تو یہ حضرت علی ہیں رضی اللہ، ان کے بارے میں میرا، ان کی کیا عظمت میری نگاہ میں. تو یہ تین کتابچے ہیں، مجھے نہیں معلوم تیسرا یہاں ہے یا نہیں ہے، بہرحال آپ لوگوں کو ریکمینڈ کر رہا ہوں کہ ان کا مطالعہ کریں. اب یہ کہ آخری بات یہ کہ اصل ہمارے کرنے کا کام کیا ہے. دیکھیے کیوں نہیں کیا کسی نے بھی خروج کا معاملہ، وہ میں واضح کر چکا ہوں، بغاوت نہیں کی. کیوں؟ ایک تو ریاست اور حکومت میں فرق نہیں تھا، ذرا کھڑا ہو اور وہ باغی قرار پائیں گے، واجب القتل ہو جائیں گے، فتوے کی زد میں آ جائیں گے، یہ معاملہ تھا. اور دوسرے یہ کہ عمارت پوری گری نہیں تھی، ایک منزل گری تھی نا. آج ہم کہاں کھڑے ہیں، پوری عمارت گری ہوئی ہے، نہ شرعی عدالتیں ہیں، نہ شرعی فیصلے ہیں، نہ احکام الہی نافذ ہیں، نہ حدود اور قصاص کے معاملات، کچھ بھی نہیں. ہمارا فرض کیا ہے؟ حضرت حسین کی مدح کرتے رہیے، تعریف کرتے رہیے، صحابہ کرام کی مدح کرتے رہیے، مدح صحابہ، اس کے لیے مجلسیں قائم ہو رہی. بھائی کر کیا رہے ہو؟ تھے تو آبا وہ تمہارے ہی، مگر تم کیا ہو؟ ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو. تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم. وہ تو ایک امت تھی جو چلی گئی، اللہ کے ہاں پہنچ گئے، جو کچھ انہوں نے کمایا وہ ان کے لیے، تمہارے لیے نہیں ہے، تمہارے لیے وہ ہوگا جو تم کماؤ گے. ہمارے لیے راستہ اب یہی ہے کہ خلافت راشدہ کے مکمل نظام کو اثر نو قائم کرنے کے لیے منہج انقلاب نبوی کو اختیار کریں. میری کتاب اس پر، کیسٹس اس پر، آڈیو کیسٹس، ویڈیو کیسٹس، سی ڈیز، نہ معلوم ڈی وی ڈی، سب کچھ موجود. سیرت النبی پر تو میں عرض کر چکا ہوں، فلسفہ سیرت النبی سمجھ نہ آیا تو میری کتاب پڑھیے، ورنہ سیرت النبی آپ پڑھ لیں گے، واقعات معلوم ہو جائیں گے، فلسفہ سیرت سامنے نہیں آئے، اس کا آپ مطالعہ کریں گے میری کتاب سے. اور دوسرے یہ کہ یہ خلافت قائم کرنے کے لیے جو جد و جہد ہم کر رہے ہیں، تحریک خلافت پاکستان جس کا میں داعی ہوں ادنا سا، وہ تنظیم نہیں ہے، میں اس کا امیر نہیں ہوں، وہ ایک تحریک ہے. جیسے تحریک پاکستان کہلاتی تھی جس کی تنظیم تھی مسلم لیگ، پارٹی کا نام مسلم لیگ تھا لیکن تحریک تحریک پاکستان. اس طرح تحریک خلافت پاکستان وہ ہم نے چلائی ہے تنظیم اسلامی کے تحت. یہ خلافت جب پہلی چلی تھی آج سے 84 سال قبل، نومبر 1921 میں خالد دینہ ہال میں وہ مقدمہ چلا تھا جس کے نتیجے میں بڑے بڑے جو لیڈر تھے ہمارے، مولانا محمد علی جوہر اور مولانا حسین مدنی اور مولانا ابوالکلام آزاد، ان سب کو 2-2 سال کی قید کی سزا سنائی گئی تھی، بغاوت، مقدمہ بغاوت، یہ خالد دینہ ہال. اسی میں 1991 یا 1992 میں میں نے 3 دن تقریریں کی تھیں، جن میں آج سے پھر میں 3 تقریریں کرنے والا ہوں، ایک آج شام کو، ایک کل شام کو رات 9 بجے، آج بھی کل بھی، ایک پرسوں اتوار کی صبح کو 10 بجے ہے کیا، 11 بجے. تو ان میں آپ حضرات شرکت فرمائیں تاکہ اصل جو ہمارے کرنے کا کام ہے، تعریف کو بھی سمجھنا چاہیے، تعریف کے عوامل کیا ہیں، کیا پس پردہ عوامل کار فرما تھے، کیا کسی شے کی اصل حقیقت ہے، وہ سمجھنا چاہیے. لیکن یہ ہے کہ اس اعتبار سے میں نے جب یہ لفظ استعمال کیا تھا اس مذاکرے میں لپ سروس، کہ یہ ہم صرف لپ سروس کرتے رہے، مدح کے بیان کرتے رہے، منقبت بیان کرتے رہے، حضور کی نعتیں کہتے رہے، اس سے تو بات نہیں بنے گی جب تک کہ وہ فرض منصبی شہادت علی الناس کا جو ہمارے ذمے ہے بحیثیت امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ادا نہ کرے. مجھے خوشی ہے کہ اس کی بھی تائید دونوں حضرات نے کی، ہاں یہ لپ سروس کا معاملہ ہے، اللہ تعالیٰ حضرت حسین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے، بلکہ اصل میں تو ہمارے لیے اسوہ رسول ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس پر چلتے ہوئے ہم پاکستان میں اسلام کا نظام خلافت قائم کرنے کی جدوجہد کریں. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات.